हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आईक्यू नर्सिंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आज का टॉपिक है वूफिंग कफ। वूफिंग कफ क्या होता है? कम्युनिटी का एक टॉपिक है जो सीएचओ आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है और अदर एग्जाम जो भी है एम्स वगैरह उसमें भी ये टॉपिक वेरी इंपॉर्टेंट है। वूफिंग कफ इज आल्सो कॉल्ड इज पर्टुसिस। इसको पर्टुसिस के नाम से भी जानते हैं। वूफिंग कफ को हम आल्सो नोन एज पर्टुसिस पर्टुसिस के नाम से भी जानते हैं वुफिंग कफ को। और इसको हिंदी में कुक्कर खांसी के भी नाम से जानते हैं। इस आल्सो कॉल्ड इज कुक्कर खांसी। कुक्कर खांसी के नाम से भी जानते हैं। वुफिंग कफ, पर्टुसिस, कुक्कर खांसी, ये चारों वर्ड एक ही है। तो वुफिंग कफ डीपीटी की जो अपन डोज लगाते हैं डीपीटी, तो डी का डिप्थीरिया, पी का पर्टुसिस और टी का टिटनेस। तो ये पर्टुसिस यही है वुफिंग का। पर्टुसिस, कुकर खांसी आदि के नाम से जाना जाता है। तो इसके अंदर सबसे पहला है इसकी डेफिनेशन। तो इसकी डेफिनेशन क्या होती है कि वुफिंग कफ कैसे होता है? तो वुफिंग कफ इज ए बैक्टीरियल इन्फेक्शस डिजीज। ये बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन डिजीज है। बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज है। बैक्टीरिया मतलब जीवाणु से होने वाली डिजीज है। विच अफेक्ट द रेस्पिरेटरी सिस्टम। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है। रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है। इट इज रिकॉग्नाइज्ड बाय अनकंट्रोलेबल कफ। वूफिंग कफ इज एपिसोड, यानी इसके अंदर क्या होता है? कफ अनकंट्रोलेबल कफ आता है, खांसी आती है बहुत ही तेज से, कफ आता है। तो इन दिस ए लॉन्ग वूफ साउंड इज हर्ड विद पेशेंट रेस्पिरेशन। और उसके अंदर ज्यादा दिनों तक खांसी आने से उसके जो है वूफ आवाज सुनाई देती है, वूफ की आवाज सुनाई देती है। वूफिंग कफ का मतलब है कि उसके जो खांसता है तब उसके वूफ वूफ की आवाज सुनाई देती है, उसके अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम में इंफेक्शन होने के कारण। ठीक है, ये हो गया इसकी डेफिनेशन। ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शियस डिजीज है। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शियस डिजीज है विच अफेक्ट द रेस्पिरेटरी सिस्टम, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी श्वसन तंत्र को अफेक्ट करती है। और अनकंट्रोलेबल कफ आता है, मतलब वूफिंग कफ एपिसोड आते हैं, उसके अंदर खांसी आती है बहुत ज्यादा। इन दिस ए लॉन्ग वूफ साउंड, उसके अंदर वूफ साउंड आता है। वूफ साउंड यानी वूफ की साउंड आती है श्वसन के साथ साथ, के अंदर जो रेस्पिरेशन होती है उसके साथ साथ में की साउंड आती है। उसके बाद में रीजन, इसका क्या रीजन है, इसका क्या कारक है? तो इसका कारक क्या है? तो ये है इसका कारक। रीजन क्या है, कारक क्या है? हीमोफिलस पर्टुसिस, और इसको बोर्डेला पर्टुसिस बैक्टीरिया है, उसकी वजह से ये वुफिंग कफ की डिजीज हो जाती है। ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है। ये जो बैक्टीरिया होता है, अगर एग्जाम में पूछ सकते हैं कि ये कौन से वुफिंग कफ कौन से बैक्टीरिया से होता है, तो बर्डुला पर्टुसिस बैक्टीरिया से होता है। और ये किस टाइप का बैक्टीरिया होता है? ग्राम पॉजिटिव होता है या ग्राम नेगेटिव होता है? तो ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है, एनारोबिक बैक्टीरियम होता है। ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया एनारोबिक्स होता है। एनारोबिक जीवाणु है, बैक्टीरिया है। ठीक है, अब ये मोड ऑफ स्प्रेड, मतलब ये कैसे फैलता है? तो मोड ऑफ स्प्रेड इसका क्या है? तो बाय ड्रॉपलेट इन्फेक्शन। ड्रॉपलेट के द्वारा, ये जो हम खांसते हैं छींकते हैं उसके द्वारा हमारे मुंह से जो निकलते हैं। बाय इन्फेक्टेड ऑब्जेक्ट फोमाइट्स, एज ऑफ ग्रुप इफेक्ट 2 to 5 ईयर। ये 2 से 5 ईयर के बच्चों में ज्यादातर मोस्टली पाई जाती है। और ये जो ड्रॉपलेट के द्वारा एक दूसरे में फैल जाती है, खांसने से, छींकने से, इनके द्वारा ये एक दूसरे में फैल जाती है। तो 50% ऑफ केस लेस देन 2 ईयर्स, जो 50% केस है वो लेस देन 2 ईयर है। इनटू द बेसन पीरियड इज 6 to 18 डेज। जो इसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है, यहाँ पे सॉरी स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। इंक्यूबेशन जो पीरियड होता है इसका पर जो मतलब INCUBATION इंक्यूबेशन पीरियड, यानी जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो उसका 6 से 18 दिन के करीब होता है। उसके बाद में पैथोजेनेसिस। पैथोजेनेसिस क्या होती है इसकी, कैसे ये फैलता है? तो दिस इन्फेक्शन स्टार्ट बाय ड्रॉपलेट। तो ये ड्रॉपलेट के द्वारा स्टार्ट होता है। जैसे
खांसने छींकने से दे अफेक्ट इंटायर रेस्पिरेटरी, जो रेस्पिरेटरी होते हैं, श्वसन तंत्र होते हैं, जैसे नेजोफेरिंक्स और ब्रोंकियाई, ये पूरे इंटायर रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट कर देता है। दिस इज नॉट अफेक्ट टू एल्वेलाई, और ये एल्वेलाई को नहीं अफेक्ट करता है, जो लंग्स के अंदर एल्वेलाई होती है उसको अफेक्ट नहीं करता है। ड्यू टू इन्फेक्शन द अमाउंट ऑफ डिस्चार्ज फ्रॉम द इन्फेक्टेड एरिया इंक्रीज, और इन्फेक्टेड एरिया इंक्रीज हो जाता है। स्टिकी एक्सुडेंट्स इन एक्सेस कैन बी ब्लॉक ब्रोंकियल्स एंड लीड बी एटेलेक्सिस, और जो स्टिकी, जो मतलब जो होते हैं स्टिकी, जो होते हैं यानी अधिक मात्रा में चिपचिपा स्राव, जो चिपचिपा स्राव होता है वो अगर स्टिकी एक्सुडेंट हो जाते हैं तो ब्रोंकियल्स को अवरुद्ध कर सकते हैं, जो ब्रोंकियल्स को ब्लॉक कर सकते हैं, तो उसके कारण क्या हो सकता है, एटेलेक्सिस की कंडीशन उत्पन्न हो सकती है। ब्रोंकियल्स को ब्लॉक करने के कारण जो एटेलेक्सिस है उसकी कंडीशन उत्पन्न हो सकती है। ठीक है, तो ये हो गया मेन रीजन। तो ये क्या है, इंटायर कैसे अफेक्ट करता है, तो इंटायर ऑफ द बॉडी बैक्टीरिया थ्रू द ड्रॉपलेट, ये इंटर इंटर इंटरिंग द बॉडी ऑफ बैक्टीरिया थ्रू ड्रॉपलेट्स, ये ड्रॉपलेट के थ्रू बॉडी में एंटर करता है, मतलब ड्रॉपलेट जैसे भी कोई खांसता छींकता है तो उसके द्वारा ये बॉडी में एंटर कर जाता है। तो बॉडी में एंटर करने के बाद में ये बैक्टीरिया क्या करता है, प्रोटेक्शन ऑफ नेजोफेरिंक्स टू ब्रोंकियाई अफेक्ट बट नॉट अफेक्ट द एलुलाई, ये मैंने बताया था। ये क्या कर देता है कि जो नेजोफेरिंक्स और ब्रोंकियाई के भाग को प्रभावित करता है, लेकिन एल्वेलाई को अफेक्ट नहीं करता है। जैसे खांसते छींकते हैं तो वहां से जो ड्रॉपलेट पार्टिकल है वो दूसरे पेशेंट के अंदर जाएंगे और वो बैक्टीरिया उसको अफेक्ट कर देंगे, और अफेक्ट करने के बाद में जो नेजोफेरिंक्स है, नेजोफेरिंक्स जो नाक नोज के पीछे से जाता है, नेजोफेरिंक्स और ब्रोंकियाई है जो, उसको अफेक्ट करेगा, बट एलुलाई जो लंग्स के अंदर एलुलाई होते हैं छोटे छोटे, उनको अफेक्ट नहीं करेगा। तो उसके कारण क्या हो गया, एक्सेसिव स्टिकी डिस्चार्ज होगा, और उसके कारण अत्यधिक गाढ़ा जो स्टिकी डिस्चार्ज है वो हो जाएगा। ये अफेक्ट होने के कारण अत्यधिक गाढ़ा स्टिकी डिस्चार्ज हो जाएगा, और उसके कारण क्या हो जाएगा, उसके कारण मैंने बताया था एटेलेक्सिस हो जाएगा, अदर कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, एटेलेक्सिस हो जाएगा और अदर कॉम्प्लिकेशन उसके कारण हो सकते हैं। ठीक है, ऐसे ये अफेक्ट करता है, ये बॉडी में पहले जाता है ड्रॉपलेट के द्वारा अंदर, और उसके बाद में नेजोफेरेंस और ब्रोंकिया को अफेक्ट कर देता है, और उससे क्या हो जाता है, जो डिस्चार्ज निकलता है एक्सेसिव, वो गाढ़ा हो जाएगा, स्टिकी हो जाएगा, और उसके कारण वो एटेलेक्सिस हो जाएगा, और उधर कॉम्प्लिकेशन भी देखने को मिल सकते हैं, और वो वूफिंग कफ का अफेक्ट कर देता है। तो इसके अंदर क्या क्लिनिकल सिम्टम्स जो है, सिम्टम्स क्या क्या पाए जाते हैं, क्या क्लिनिकल सिम्टम्स हो सकते हैं, तो क्लिनिकल सिम्टम्स का मतलब हो गया यहाँ पे लक्षण, जो लक्षण क्या क्या नजर आ सकते हैं, तो लक्षण वूफिंग कफ pertussis disease has slow onset of clinical symptom, this disease are classified in three parts, इसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। स्लो ऑनसेट ऑफ क्लिनिकल सिम्टम्स ये दिखाते हैं। सबसे पहला जो स्टेज है वो है कैट्रियल स्टेज, तो इस द ड्यूरेशन ऑफ द स्टेज इज 7 to 10 days, जो इसकी ड्यूरेशन होती है, फर्स्ट स्टेज की जो ड्यूरेशन होती है, उसकी जो स्टेज की जो ड्यूरेशन होती है वो 7 से 10 दिन के करीब होती है। उसके अंदर कॉमन कोल्ड देखने को मिलता है, जुखाम जो बोल सकते हैं अपन अपनी लैंग्वेज के अंदर, जुखाम हो जाता है, और नेजल रनिंग मतलब नाक से पानी बहना वो हो सकता है, रेड आई हो सकती है, इंटरमीडिएट कफ हो सकता है, लॉस ऑफ एपेटाइट, एनोरेक्सिया और स्लाइडली फीवर्स वगैरह देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद में इन दिस स्टेज द पेशेंट इज हाईली कंटेजियस, और इस स्टेज के अंदर पेशेंट क्या रहता है, हाईली कंटेजियस हो जाता है, यानी बहुत ही इन्फेक्शन से कंटेजियस इन्फेक्शन हो जाता है, हाईली कंटेजियस हो जाता है, यानी ज्यादा इन्फेक्टेड हो जाता है। उसके बाद में जो सेकेंड स्टेज है आपकी प्रोक्सिमल स्टेज, इस ड्यूरेशन जो है ये 1 से 6 वीक की होती है, 1 से 6 वीक्स की होती है। द ड्यूरेशन ऑफ प्रोक्सिमल कफ एपिसोड इंक्रीज द डिजीज ऑफ प्रोग्नेस, इसके अंदर क्या है, कफ एपिसोड मतलब कफिंग ज्यादा होती है, और क्राउनिंग इंस्पायरिंग साउंड्स आते हैं, उसके अंदर जो साउंड्स हैं वो वूफिंग के साउंड आ जाते हैं, क्राउनिंग साउंड आ जाते हैं। उसके बाद में वोमिटिंग और एक्सुडेशन हो सकता है, वोमिटिंग वगैरह देखने को मिल सकता है। इसके अंदर उफ जैसी आवाज आती है, क्राउनिंग इंस्पायरिंग साउंड के अंदर क्या आती है,
वुफ की जैसी आवाज आती है। मैंने बताया था उसी के अंदर, पहले भी बताया था, वुफ की आवाज आती है, वुफ वुफ। खांसी होती है तो उफ उफ ऐसे आवाज आएगी, और वोमिटिंग और एक्सुडेशन देखने को मिलेगा। उसके बाद में नेचुरल कफ। नेचुरल कफ का मतलब यहाँ पे हो गया है कि रात्रि के समय अधिक खांसी आती है, नाइट में उसको खांसी बहुत ज्यादा आएगी, नाइट के अंदर जो खांसी है वो बहुत ज्यादा आएगी। 40 to 50 एपिसोड ऑफ द वन डे कफिंग। उसके अंदर 40 to 50 एपिसोड ऑफ कफिंग के आएंगे, मतलब एक दिन के अंदर 40 से 50 एपिसोड ऑफ कफिंग होंगे। एक्सेसिव कफ ड्यूरिंग क्राइंग और फीडिंग। जब बच्चा रोता है उस टाइम ज्यादा कफिंग होगी, और फीडिंग के टाइम भी होगी। तो ब्लीडिंग नोज, नोज सोलो आईलिड्स, और नोज से ब्लीडिंग हो सकती है, नोज ब्लीडिंग देखने को मिल सकता है, और उसके अंदर आंखों में स्वेलिंग भी देखने को मिल सकती है। ये अलग अलग सिम्टम है दोनों, स्वेलिंग आईलिड्स इसके अंदर सिम्टम देखने को मिल सकता है, और ब्लीडिंग ऑफ नोज से भी ब्लीडिंग होने को मिल सकता है। In infant patient under the age of 18 required constant supervision during the treatment their breathing stop। जो infant patient है वो क्या रहना चाहिए 18 मंथ। द पेशेंट अंडर द 18 मंथ, जो 18 मंथ से कम होते हैं, वो कंसर्न सुपरविजन ड्यूरिंग द ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट के ड्यूरिंग वो कंसर्न सुपरविजन के अंदर रहने चाहिए। ब्रीदिंग स्टॉप हो सकती है जो कफिंग स्पेल के कारण, उसके कारण क्या है प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। उसके बाद में कंसोलेंट स्टेज। इस स्टेज में क्या होता है, द ड्यूरेशन ऑफ द स्टेज इज 7 to 10 डेज। जो लास्ट की जो कन्वल्सेंट स्टेज जो होती है वो 7 से 10 दिन की हो सकती है। तीसरी स्टेज है ये, थर्ड स्टेज है। इस थर्ड स्टेज के अंदर क्या होता है, 7 to 10 डेज की होती है ये स्टेज। इसमें लेस स्पुटम, जो स्पुटम होता है वो उसकी रिक्वायरमेंट कम हो जाती है, लेस कफिंग हो जाता है, स्लो रिकवरी हो जाती है। उसके बाद में आपको देखने को मिलता है द स्टेज ऑफ डिजीज, द द स्टेज ऑफ डिजीज। इसके अंदर कन्वर्जन स्टेज के अंदर ये देखने को मिलता है द एपिसोड ऑफ वूफिंग कफ अबाउट 6 वीक ऑफ ड्यूरेशन। तो इसके अंदर धीरे धीरे रिकवरी होती है, और देयर आर 3 स्टेप्स। इसके अंदर 3 स्टेप होते हैं। वापिस स्टेप जो है 3 होते हैं, जो वही बताए थे मैंने सिम्टम्स के अंदर जो है वो 3 स्टेप होती है, तो वही सेम स्टेप इसके अंदर जो है डिजीज के जो स्टेप है वो 3 स्टेप होते हैं। डिजीज के जो चरण है वो 3 स्टेज में होती है। उसके बाद में जो सबसे पहला है वो है कैटरल स्टेज। जो सबसे पहला जो स्टेज है वो है कैटरल स्टेज। तो इस स्टेज में दिस स्टेज स्टार्ट स्लोली। ये स्टेज स्लोली स्टार्ट होती है। इनिशियली सिम्टम इज स्नीजिंग, टीयर्स इन द आई, लॉस ऑफ एपेटाइट, ड्राई माउथ एट नाइट। ओनली फ्यू पेशेंट हैव फीवर इन दिस स्टेज। इस स्टेज के अंदर क्या होता है, द स्टेज स्टार्ट जो होती है स्लोली स्लोली स्टार्ट होती है। इनिशिएट जो स्टार्टिंग के जो सिम्टम्स होते हैं, इनिशिएट सिम्टम्स वो स्नीजिंग हो सकते हैं। स्नीजिंग का मतलब होता है छींकना खांसना, सॉरी स्नीजिंग मतलब छींकाना, और टीयर्स मतलब जो आंखों में आंसू आ जाते हैं इन द आईज। लॉस ऑफ एपेटाइट, इसमें भूख नहीं लगती है। लॉस ऑफ एपेटाइट, ड्राई माउथ, जो माउथ है उसका आपका ड्राई हो जाएगा नाइट के अंदर। और फ्यू पेशेंट यानी कुछ ही पेशेंट के अंदर बुखार देखने को मिलता है। बुखार जो है कुछ ही पेशेंटों के अंदर फीवर देखने को मिलता है। इन दिस स्टेज डिफिकल्टी ऑफ आइडेंटिटी कुकर कफ। इस स्टेज के अंदर क्या होगी, डिफिकल्टी आएगी और कुकर कफ देखा होगा। इसी के लिए इसका नाम जो है कुकर खांसी के नाम से जाना जाता है। इसके अंदर कुकर कफ जैसा होता है तो कुकर खांसी के नाम से भी जाना जाता है, इसीलिए इसको तो कुकर खांसी के नाम से जाना। बिकॉज ऑफ द मोस्ट ऑफ सिम्टम्स आर सिमिलर ऑफ ब्रोंकाइटिस। ये ब्रोंकाइटिस और इन्फ्लुएंजा के तरह जो सिम्टम्स होते हैं सेम होते हैं, बट द स्पेसिमेन टेस्ट ऑफ 90% दे आर फाउंड इन बटुला पर्टुसिस पॉजिटिव्स। तो ये मोस्ट ऑफ सिम्टम्स आर सिमिलर देन ब्रोंकाइटिस और इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा और ब्रोंकाइटिस की तरह मोस्ट ऑफ जो सिम्टम्स होते हैं वो सेम होते हैं, बट इन स्पेसिमेन टेस्ट in specimen tests, the 80 to 90% case of found in Botula pertussis positive। जो 80 से 90% केस है जो बटुला पॉजिटिव में पॉजिटिव माने जाते हैं।
अब सेकेंड स्टेज जो है प्रोक्सिमल स्टेज, इसके अंदर जो क्या है, आप बीमारी कैसे देखने को मिलती है, बीमारी के जो चरण है कैसे देखने को मिलते हैं। तो सेकेंड स्टेज के अंदर जो है प्रोक्सिमल स्टेज, द फ्रीक्वेंसी एंड द सीवियरिटी ऑफ द कफ इज इंक्रीज। इसके अंदर जो फ्रीक्वेंसी, तो सीवियरिटी और कफ की जो कफ खांसी थी वो इंक्रीज हो जाएगी नेक्स्ट 10 to 15 डेज, यानी नेक्स्ट जो 10 से 15 दिन है उसमें जो प्रोक्सिमल स्टेज के अंदर जो खांसी की जो स्टेज है वो बढ़ जाएगी 10 से 15 दिनों में। द पेशेंट हैज एपिसोड ऑफ कफ 15 to 20 टाइम्स ए पर डे। जो एपिसोड ऑफ कफ है वो 15 से 50 टाइम हो जाएंगे लगभग, यानी 15 to 50 टाइम्स वो एपिसोड हो जाएंगे। कफ इज फॉलोइंग बाय साउंड लाइक वुफ। उसके अंदर जो साउंड है वो वुफ की तरह साउंड सुनाई देगा, वुफ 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 ऐसा साउंड सुनाई देगा विद द डीप इनहेलेशन। जब डीप इनहेलेशन करते हैं, सांस लेते हैं, तो वुफ की साउंड आएगी उसके अंदर कफिंग के साथ में। आफ्टर ए फ्यू नॉर्मल ब्रीथ, आफ्टर कफिंग ए स्ट्रॉन्ग कफ स्टार्ट अगेन। और उसके अंदर क्या हो जाएंगे, स्ट्रॉन्ग कफ स्टार्ट हो जाएगा। वोमिटिंग आफ्टर द वूफिंग कफ, जो उसके उसके अंदर क्या वोमिटिंग वगैरह के सिम्टम भी आएंगे, वोमिटिंग होगी कफिंग के बाद में। हॉर्सनेस वॉइस हो जाएगी, वॉइस जो है वो चेंज हो जाएगी उसके अंदर। हॉर्सनेस आर कॉमन सिम्टम्स, इसके अंदर वॉइस चेंज हो जाएगी, हॉर्सनेस वॉइस वूफिंग कफ साउंड आएंगे, वोमिटिंग होगी, ऐसे सिम्टम्स इसके अंदर इस स्टेज में देखने को मिलते हैं। और कन्वर्जेंस स्टेज के अंदर जो थर्ड स्टेज मैंने बताई थी, उसके अंदर जो सिम्टम बताए थे उसके अंदर क्या देखने को मिलता है। आफ्टर 4 वीक, द पेशेंट स्टार्ट रिकवरिंग अगेन। इसके अंदर क्या होगा, रिकवर होगा। देयर इज ए डिक्रीज इन द नंबर ऑफ, इसके अंदर क्या हो जाएगा, पेशेंट इज रिकवरिंग अगेन, रिकवर होगा। देयर इज ए डिक्रीज ऑफ नंबर इंटेंसिटी ऑफ कफ एपिसोड, और उसकी जो कफ के एपिसोड है वो वापस से धीरे धीरे क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो जो 50 के करीब एपिसोड आ रहे थे वो धीरे धीरे कम होते जाएंगे। और सिम्टम लाइक वोमिटिंग, लॉस ऑफ एपेटाइट इज डिसअपियर। जो वोमिटिंग वाले सिम्टम्स थे और जो भूख कम लग रही थी, लॉस ऑफ एपेटाइट हो रहे थे, वो भी सिम्टम्स क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। ठीक है, तो ये 3 स्टेज है। तो तीनों स्टेजों के अंदर फर्स्ट स्टेज में धीरे-धीरे क्या है, कफिंग स्टार्ट बढ़ती है और सेकंड स्टेज में और ज़्यादा बढ़ जाती है, लेकिन थर्ड स्टेज जो होती है उसके अंदर धीरे-धीरे कम हो जाती है, वोमिटिंग वगैरह के सिम्पटम भी कम हो जाते हैं। अब इन्वेस्टिगेशन क्या करोगे? स्पेशल इन्वेस्टिगेशन क्या है? स्पेशल इन्वेस्टिगेशन है, इसके अंदर सबसे पहला इन्वेस्टिगेशन है टीएलसी। टीएलसी मतलब होता है टोटल ल्यूकोसाइट्स काउंट्स। जो टोटल ल्यूकोसाइट्स काउंट्स है, डब्ल्यूबीसी है, वो 30,000 टू 80,000 हाई डब्ल्यूबीसी काउंट जो है वो हो जाएंगे। इसके अंदर टीएलसी काउंट्स बढ़ जाएंगे। उसके बाद में नेजोफेरिंजियल स्वाब बैक्टीरिया इज पॉजिटिव। जब उसका नेजल से स्वाब लिया जाएगा, जैसे हम कोरोना में टेस्ट करते थे, वो एक नेजल स्वाब लेने पे जो ये बैक्टीरिया है वो पॉजिटिव दिखाएगा। बर्डुला पेटोसिस जो बैक्टीरिया है वो पॉजिटिव बैक्टीरिया दिखाएगा, तो उसके अंदर वुफिंग कफ यानी ये बीमारी हो चुकी है। उसके बाद में एक्सरे शो इंक्रीज साइज ऑफ द हेलर ग्लैंड्स ऑन द लंग्स एज वेल एज एटलैक्सिस चेंजेस। और एक्सरे के अंदर भी ये चेंजेस देखने को मिलेंगे। जो हिलर ग्लैंड्स है लंग एज वेल एज एटलैक्सिस चेंजेस भी देखने को मिलेंगे। तो ये क्या हो जाएगी, साइज बढ़ जाएगी उसके अंदर, और ये चेंजेस देखने को मिलेंगे एक्सरे के अंदर भी। अब ट्रीटमेंट क्या करते हैं, ट्रीटमेंट के अंदर क्या करते हैं, उसका उपचार कैसे करेंगे? तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स, जो एंटीबायोटिक्स हैं वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक देंगे फॉर ट्रीटमेंट ऑफ इन्फेक्शन, प्रिवेंशन, स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन। तो इसके अंदर इथ्रोमाइसिन देते हैं, इरिथ्रोमाइसिन देते हैं 30 mg पर केजी पर डे। जो इसके अंदर इरिथ्रोमाइसिन देते हैं जो 30 mg पर केजी पर डे देते हैं। अगर जैसे बच्चा 5 केजी का है तो उसके अंदर इंटू 30 mg, तो 30 mg तो कितने हो गए, और प्लस पर डे देते हैं। तो इसके अंदर 5 से 15, तो ये 150 mg हो गया। तो अगर 5 केजी का बच्चा है तो उसको 150 mg पर डे देंगे। एक दिन के अंदर 150 mg एरिथ्रोमाइसिन देंगे। और अगर एम्पिसिलिन देना है, एम्पिसिलिन देना है सिलिन, हाँ, तो 180 mg पर केजी पर डे। वही चीज है कि अगर बच्चा कितने केजी का है, अगर बच्चा है 3 केजी का है, अगर तो 180, तो 180 को आप 3 से डिवाइड इंटू करेंगे तो कितना हो जाएगा, 0
180 सॉरी, तो इसके अंदर हो जाएगा 0 और उसके अंदर आएगा 2, 3 2 5, तो ये हो जाएगा 540 mg के लगभग। तो इसके अंदर क्या है, 540 के mg हो जाएगा, यानी 180 mg पर केजी पर डे देते हैं। तो जितना केजी का भी बच्चा है उसमें उसका इंटू कर देंगे, तो उसमें जो है वो करेक्ट डोज आ जाएगी और उससे आप उसका निकाल सकते हैं कि कितना mg देना है। तो इसके अंदर इरिथ्रोमाइसिन और एम्पिसिलिन देते हैं, और स्मॉल फीड एपिसोडिक आफ्टर वोमिटिंग और कफ और वोमिटिंग हो रही है, कफ और वोमिटिंग हो रही है, तो उसके बाद में स्मॉल फीड देंगे उसको। और उसके अंदर क्या करेंगे आप, एडिकेट फ्लूइड इनटेक, उसको फ्लूइड जो है वो उचित मात्रा में फ्लूइड देंगे, तरल पदार्थ देंगे, तरल जो पदार्थ रहते हैं वो फ्लूइड जो अच्छे से फ्लूइड देंगे, ठीक है, जो पर्याप्त तरल पदार्थ देंगे भोजन में। आइसोलेशन एक्सोनेजल केयर, उसको आइसोलेट करेंगे, उसको एक सेपरेट रूम में रखेंगे। आइसोलेशन का मतलब है एक एकांत जगह रहती है, एकांत जो जगह रहती है, एकांत जगह वहां पे रखेंगे। और एक्सीलेंट नर्सिंग केयर, जो नर्सिंग केयर है जो वो जो है बढ़िया नर्सिंग केयर प्रोवाइड करेंगे उसको, उत्तम जो नर्सिंग केयर है वो प्रोवाइड करेंगे। गिव कफ सप्रेस टू ट्रीट दीजिए, और कफ सप्रेस जो खांसी आती है उसके लिए आप कफ सप्रेस जो सिरप्स आते हैं, सिरप्स जो आते हैं वो यूज करेंगे, जिसके कारण क्या कफिंग वगैरह कम होगी और वो ठीक हो जाएगा। उसके बाद में प्रिवेंटिव मेजरमेंट ऑफ वुफिंग कफ, बचाव के लिए क्या करना चाहिए। वुफिंग कफ को बचाव के लिए आपका डीपीटी के टीके लगते हैं सबसे पहले, वो लगाने चाहिए। बचपन से जो डीपीटी के टीके लगते हैं वो लगाने चाहिए। तो डीपीटी के टीके कब लगते हैं, वो आपको पर्टिकुलरली लगाने चाहिए, जो 6 10 वीक में जो लगते हैं वो डीपीटी के टीके लगाने चाहिए। डीटी के जो हैं बाद में बूस्टर डोज भी लगते हैं। उसके बाद में वुफिंग कफ इज ए respiratory complication affect to children 5 to 7 year age can be prevent by vaccination, और वैक्सीनेशन से इसे बचाया जा सकता है। जो मैंने बताया था डीपीटी की वैक्सीन लगती है उसके द्वारा हम इसे बचा देते हैं। ऑल स्कूल अप टू स्कूल शुड बी प्रोटेक्ट बाय डीपीटी वैक्सीनेशन, तो यहाँ पे ये डीपीटी वैक्सीन है, डीपीआई नहीं है, डीपीटी वैक्सीन है। तो वैक्सीनेशन के द्वारा हम बता सकते हैं, और बूस्टर डोज जो होती है डीपीटी की उसके द्वारा भी हम इसको बचा सकते हैं। इन्फेक्टेड चाइल्ड शुड बी प्रिवेंट फ्रॉम प्लेइंग ईटिंग और इन कांटेक्ट विथ हेल्थी पर्सन, और इन्फेक्टेड पेशेंट जो हो जाते हैं वुफिंग कफ से उसको उस पेशेंट से दूर रखना चाहिए। जो इन्फेक्टेड पेशेंट है उसको हमेशा क्या करना चाहिए, अगर इन्फेक्टेड पेशेंट आपको पता चल गया वुफिंग कफ का पेशेंट है तो उससे दूर रखना चाहिए। उसके साथ में खेलने से, ईटिंग करने से और उनके साथ में कॉन्टैक्ट से उस बच्चे में भी वुफिंग कफ जैसी बीमारी हो सकती है, तो इसलिए आपको बचना चाहिए। तो नर्सिंग मैनेजमेंट क्या करना चाहिए, नर्सिंग मैनेजमेंट, अब आपका नर्सिंग मैनेजमेंट क्या है। इन केस ऑफ एक्यूट इन्फेक्शन कंप्लीट रेस्ट शुड बी गिवन, अगर कोई केस है तो उसको क्या करना चाहिए, कंप्लीट रेस्ट प्रोवाइड करनी चाहिए। प्रॉपर जो रेस्ट है वो प्रोवाइड करनी चाहिए, कंप्लीट रेस्ट आराम प्रोवाइड करना चाहिए कंप्लीट तरीके से। एडवाइज द पेशेंट टू कीप ए क्लॉथ ओवर हिज माउथ ड्यूरिंग द कफ, वो कफिंग करते टाइम मुंह पे मास्क या रुमाल, हैंकर या कुछ ऐसी चीज लगानी चाहिए जिससे क्या है, क्लॉथ मतलब यहाँ पे है कपड़ा, कपड़ा जिससे हैंकर चिप्स वगैरह, रुमाल वगैरह खांसते टाइम यूज करना चाहिए, जिससे क्या दूसरे पेशेंटों में आसानी से ना फैले। एंटीबायोटिक और एंटीस्पाज्मोटिक एंटीपायरेटिक्स शुड बी गिवन टू पेशेंट एज पर इंस्ट्रक्शंस, तो एंटीबायोटिक्स डॉक्टर के अकॉर्डिंग मैंने जो बताई थी, डॉक्टर इरिथ्रोमाइसिन वगैरह, एंटीस्पाज्मोटिक दे सकते हैं, एंटीपायरेटिक अगर फीवर आ रहा है तो एंटीपायरेटिक दे सकते हैं। तो ये जो है पीसीएम जैसे एंटीबायोटिक्स वगैरह गोली होती है, एंटीबायोटिक में बता रखी है, तो ये शुड बी गिवन टू पेशेंट इंस्ट्रक्शंस। Patient should be keep in clean air contraction room solitary, पेशेंट को क्या करना है, हमेशा शुड बी कीप इन ए क्लीन एयर कंडीशनर रूम्स, जो अच्छे साफ सुथरे रूम में, टू मेंटेन न्यूट्रिशनल स्टेज पेशेंट टू गिव,
तो उसको रूम जो है साफ सुथरा अच्छा सा रूम देना चाहिए, जिसके अंदर क्लीन एयर जो है वो रहनी चाहिए। और उसका जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है, जो खाने पीने का जो पोषण आहार है, उसका भी ध्यान रखना चाहिए, वो मेंटेन रखना चाहिए। न्यूट्रिशन जैसे डाइजेस्टेबल, जो ऐसा खाना देना चाहिए जो इजीली डाइजेस्ट हो चुके, जो आसानी से पच सके, बिकॉज कफ इज इंड्यूस द सॉलिड फूड। सॉलिड फूड से क्या कफ ज्यादा आता है, सो इट विल बी अवॉइडेड। इन केस ऑफ डिफिकल्टी ऑफ ब्रीदिंग, अगर उसको डिफिकल्टी ऑफ ब्रीदिंग की कुछ प्रॉब्लम हो रही है, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, तो थेरेपी शुड बी स्टार्ट विथ इमीडिएटली। और उसको इमीडिएटली क्या थेरेपी स्टार्ट करनी चाहिए। रेगुलर रिकवरिंग वाइटल साइंस शुड बी डन, और उसके रेगुलर वाइटल साइंस चेक करनी चाहिए। वाइटल साइंस में TPR एंड BP वगैरह रेगुलर उसकी चेक करनी चाहिए। उससे आपको कि अगर कुछ भी प्रॉब्लम्स होगी तो उससे आपको पता चल जाएगा। वाइटल साइंस रिकॉर्ड करना चाहिए। O2 थेरेपी स्टार्ट करनी चाहिए पेशेंट को, अगर डिफिकल्टी ब्रीदिंग हो रही है तो उसके कारण श्वसन में अगर कठिनाई हो रही है तो उसे O2 थेरेपी वगैरह स्टार्ट करनी चाहिए। यहाँ पे जो थेरेपी लिखा है मैंने कि इन केस ऑफ डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, तो उसको क्या करना चाहिए, O2 थेरेपी O2 थेरेपी स्टार्ट करनी चाहिए। O2 थेरेपी शुड बी स्टार्ट इमीडिएटली। O2 थेरेपी, अगर उसको सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो O2 थेरेपी देनी चाहिए, और वाइटल साइंस उसके टाइम पे रिकॉर्ड करने चाहिए। SpO2 मॉनिटर करना चाहिए। SpO2 में उसका ऑक्सीजन लेवल पता चल जाएगा कि कितनी ऑक्सीजन, उसकी ऑक्सीजन डिमांड कम तो नहीं हो रही है। ये चीज़ें सब चेक करनी चाहिए। तो थैंक यू सो मच। क्लास को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और हमारे चैनल पे बने रहें। बेल आइकन को जरूर दबाएं, और कुछ भी समझ में नहीं आए तो कमेंट करें प्लीज़। थैंक यू सो मच।